नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वीना प्रधान अपने चैनल हेल्दी टेल्स टिप्स बाय डॉक्टर वीना प्रधान पे आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं अपने पुराने वीडियो रिकॉर्डिंग स्लीप डिसऑर्डर्स से जो हमने पिछली बार जिक्र किया था, स्लीप एपनिया, इसके बारे में कुछ डिटेल बातें करेंगे। उसके पहले मैं आपसे एक गुजारिश करूंगी कि अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे नोटिफिकेशन के ज़रिए हमारी मुलाकातें होती रहें। ये तो आपको एक ही बार करना है और हर बार सुनना है और मुझसे मिलना है इस ज़रिए। अब मैं आती हूँ कि स्लीप एपनिया है क्या। अगर हम इसे कहें जनरल भाषा में तो हम कहें कि सोते टाइम में एकाएक हमारी सांस रुक गई। इसका एहसास हमें तब होता है जब हमें खर्राटे आते हैं और हमारे बगल में सोने वाला ये बोलता है कि आप खर्राटे लेते हैं, ऐसे करके आपकी सांस रुक गई, फिर आप सांस लेना चालू करते हैं, तब ये हमें पता चलता है। प्रायः ये मिडिल एज लोगों में पाया गया है और ये भी पाया गया है कि ये औरतों में कम होता है, पुरुषों में ज़्यादा होता है। औरतों में ये 2.5 से लेकर 7.4% होता है, जबकि अगर मेल पर्सन्स का देखा जाए तो ये 4.4 से 19.17% होता है। अब हम जाने कि ये होता क्यों है। अगर ये देखा जाए तो ज़्यादातर ये पाया जाता है जो बहुत ओबेज होते हैं, शॉर्ट नेक होता है, या जिन्हें कुछ ईएनटी की प्रॉब्लम जैसे एडिनॉइड्स हों, टॉन्सिल्स हों, या नेजल सेप्टल डिफेक्ट हो, या कुछ रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो, या न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम हो। ये कई समस्याओं को जन्म भी दे देता है कि अगर हम सांस के लिए स्ट्रगल करते हैं और फिर करते हैं तो इससे कभी कभी कॉर्पल्मोनरी भी हो जाता है, हार्ट अटैक और हार्ट स्ट्रोक के भी चांसेस बढ़ जाते हैं, जिससे हमें परेशानियां और ज़्यादा हो जाती हैं। अब हम समझें कि ये रिस्क फैक्टर तो है ही है, इसमें कुछ रिस्क फैक्टर्स ऐसे हैं कि जिन्हें हम और भी जोड़ सकते हैं, जो आज कॉमन हम वेस्टर्नाइज हो रहे हैं। तो स्मोकिंग, अल्कोहल लेते हैं, फिर हम क्या करते हैं कि अगर हमें नींद नहीं आई तो हम परेशान होकर के सिडेटिव और ट्रैंक्विलाइज़र, मतलब हमें ऐसा लगता है कि उन दवाइयों से लेने से हमें नींद आएगी, फिर उनके हैंगओवर्स होने लगते हैं उनके इफ़ेक्ट के कारण। और जब हम सोते हैं हमारे मसल्स रिलैक्स होते हैं, तो कई बार जब हम ओबेज होते हैं तो हमारे मसल्स रिलैक्स होकर के हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज को ब्लॉक करते हैं, तो हमें इस तरह की चीज़ें आती हैं। खर्राटे लेना, जिसे हम कॉमन भाषा में कहेंगे कि वो आदमी बहुत खर्राटे लेता है, कई बार ऐसा डर लगता है कि उसकी सांस तो ना रुक गई, तो ये रिस्क फैक्टर हमारे हो गए। अब हम कहें कि ये कितनी तरह के होते हैं, तो ये 3 तरह के होते हैं। पहले ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, दूसरा सेंट्रल ओरिजिन वाले, तीसरा दोनों मिक्स्ड। जो फैक्टर्स होते हैं फ्रीक्वेंटली, वो नींद में बार बार जगना, उठना, रेस्टलेस हो जाना, सुबह उठ करके हेडेक होना, फिर हमें अपने सोचने की शक्ति पे फ़र्क पड़ना। सेंट्रली ओरिजिनेटेड वो हो गए जिसमें न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, कई बार ये दोनों मिक्स हो जाते हैं। अब रही बात कि इनको हम किस तरह से कम करें। एक और इन बीच में बताऊं कि जिनको ये खर्राटों की बीमारी होती है, ये कई बार ऐसा पाया गया है कि कुछ लोगों में हेरिडिटरी भी होती है, तो इसके कारण जो इफ़ेक्ट हमारी लाइफ पे, मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी पे फ़र्क पड़ता है, वो 8 से 18% फ़र्क पड़ जाता है। क्योंकि जिनमें ये ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं ये वाली, उनकी डेथ रेट थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है नॉर्मल पर्सन से। हर बार जैसे मैं आपको बताती हूँ कि हमारी होम रेमेडीज़ क्या है, इस बार भी मैं होम रेमेडीज़ का जिक्र करूँगी, क्योंकि ये ओबेज पर्सनस में ज़्यादा होता है। तो हम अपने वेट को अपनी एज, अपनी हाइट के हिसाब से मेंटेन रखें, अपनी डाइट को मेंटेन रखें। दूसरा, इसमें एक और जिक्र करूँगी कि आपको जो ये एरोबिक एक्सरसाइज हैं वो ज़रूर करने चाहिए, और ब्रीदिंग एक्सरसाइज, जिससे हमारी लंग कैपेसिटी अच्छी रहे, हमारे रेस्पिरेशन में ऑब्स्ट्रक्शन वाली चीज़ ना आए। फिर खान पान की चीज़ों पे आऊँ, इसके पहले मैं योगा मेडिटेशन की बात भी करूँगी, क्योंकि हम मेंटली रिलैक्स होना चाहिए, ना हम टेंस होंगे ना हम सेडेटिव लेंगे। तो योगा मेडिटेशन की बात आ गई। अब बात आई कि हमारे सोने का तरीका, हमारे सोने के तरीके पे भी हम थोड़ा सा ध्यान दें कि हमारे रूम में डार्कनेस होनी चाहिए, नॉइज़ नहीं होना चाहिए, लाइट नहीं होनी चाहिए। एक अमूमन हम क्या करते हैं, बिस्तर में बैठ के टीवी देखा, या बिस्तर में बैठ करके हमने अपनी पढ़ाई करी, वहीं सामान हटाया और वहीं सो लिया। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारी हर चीज़ फिक्स होनी चाहिए, प्लान होनी चाहिए कि हमें आगे क्या करना है। तो बेडरूम और बिस्तर की चीज़ें बोली, और हमारी मेंटल प्रिपरेशन की चीज़ें हमने बोली। जो सोते हैं स्ट्रेट, उन्हें हमें बोलना होगा कि वो करवट लेके सोएं और हमारा बैक स्ट्रेट हो। बैक स्ट्रेट होगा
तो लंग चैनल भी हमारा ठीक होगा और हमें नींद भी अच्छी आएगी। अल्कोहल और स्मोकिंग को अवॉइड करें। दूसरी चीज़ आई कि ये जो सोने का चीज़ बोला, तो 2006 में जो हमारा सर्वे हुआ है उसमें ये निकाला गया है कि जो सीधा सोते हैं सुपाइन पोजीशन में उन्हें ज़्यादा खर्राटे आते हैं, और जो करवट से सोते हैं बैक स्ट्रेट करके उन्हें खर्राटे कम आते हैं। ओवरनाइट की स्लीप रिकॉर्ड करते हैं, वो या तो हम घर में भी कर सकते हैं या सेंटर्स में जाके कर सकते हैं। उसमें हमारे को एक कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरेशन प्रेशर दे करके उसमें हमारी स्लीप, हमारे स्लीपिंग पैटर्न्स, हमारे ब्रेन की एक्टिविटी, O2 इनहेलेशन, हमारे हार्ट की एक्टिविटी, हमारे लिम्ब और हमारे अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब की एक्टिविटी को रिकॉर्ड किया जाता है। अगर आपके अच्छे लोग हैं जो ज़्यादा अच्छे से मैनेज कर सकते हैं तो ये घर में भी कई बार होता है और कई बार हॉस्पिटल में। मेरे हिसाब से आप हॉस्पिटल में कराएं तो ज़्यादा बेहतर है, ये कराएं। दूसरी चीज़ें मैंने जिक्र किया था कि एडेनॉइड्स हों, टॉन्सिल्स हों, जो रेस्पिरेटरी पैसेज को, तो उसके लिए हम ENT स्पेशलिस्ट से मिले। अगर कॉर्पल्मोनरी वाली चीज़ है तो हार्ट स्पेशलिस्ट से मिले। न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है तो वो न्यूरोलॉजी वालों से मिले। दूसरी चीज़ें लोग एक और पूछते हैं, क्या ये अपने आप ठीक हो सकता है? नहीं, ये अपने आप ठीक नहीं हो सकता। और जब CPAP आपको दिया जाता है, कंटिन्यूस पॉजिटिव प्रेशर एरेशन वाली चीज़, तो उसमें आप नागा ना करें, क्योंकि अगर आप वो बीच में छोड़ देते हैं तो ये रिवर्सल तुरंत पूरी बेसिक पे पहुंच जाता है जैसा आप पहले पहुंचे थे ट्रीटमेंट कराने को। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। और भी कहूँगी कि जब ये डायग्नोज हो गया तो प्लीज़ डॉक्टर से कंटिन्यूस मिलते रहें और उनसे एक्सरसाइज और चीज़ें पूछते रहें, और अगर मेडिकेशन चाहिए तो वो थेरेपी भी लें और उससे अपना इलाज करें और इससे निजात पाएँ। धन्यवाद।